हेलो अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज मैं आपको दुबई मॉल के अट्रैक्टिव सीन का नज़ारा कराने वाला हूं, जो कि आर्टिफिशियल वाटरफॉल का है। इसमें पानी की झरने ऊपर से नीचे की ओर आ रही है और इसमें बहुत सारे बंदे झरने के साथ में हवा में अटके हुए हैं। ये नज़ारा काफ़ी ही अट्रैक्टिव है। चलो चल के देखते हैं ये कैसा नज़ारा है।